तू ये सामने वाले चश्मे वाले भैया है ना, ये पुराने गाने बहुत बढ़िया गाते यार। यार सुने तो मैंने भी है, अच्छे ही गाते हैं भाई। और तूने वो वाली आवाज़ सुनी जो इंस्टाग्राम पे चल रही है, भों वाली? कौन सी? अरे वही भों वाली। नहीं तो। चला तुझे सुनवा के लाता हूँ। आजा। नमस्कार भाई साहब। नमस्कार भाई, बोलो। भाई साहब आपके तो गाने सुनते ही हैं हम। जो आपने मुझे उस दिन नहीं आवाज़ निकाल के दिखाई थी जो इंस्टाग्राम पे आकर बहुत चल रही है, भों वाली। भूम वाली? वो कौन सी आवाज़ भाई? अरे भाई साहब वो वाली जो दिन आपने मुझे सुनाई थी जो इंस्टाग्राम पे बहुत चल रही है, भों वाली। एक बार मेरे दोस्त को भी सुना दो भैया प्लीज। अच्छा अच्छा, वो वाली। चलो ठीक है, सुना देता हूँ। आप दोनों इधर आ जाओ ज़रा। जी भैया जी जरूर।